Today's topic is challenges faced by election system in India. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप इंट्रोडक्शन में ये चीज बता सकते हो, इन इंडिया इलेक्शंस आर हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर, बट इन इंडिया इलेक्शंस आर हेल्ड इन फ्री एंड फेयर मैनर बट इट हैज टू फेस सो मैनी चैलेंजेस विच आर एज अंडर, बट इट हैज टू फेस सो मैनी चैलेंजेस विच आर एज अंडर. ठीक है, अब आप एक एक करके चैलेंजेस बताते जाओगे. And you have done before, आपने कहीं ना कहीं चैलेंजेस किए हुए हैं, बट आप उनको आपने उन जो आपने टॉपिक्स में किए हुए ना उन्हें सेपरेट करके अलग लिखना. फर्स्ट यू विल राइट, वेरी गुड, फर्स्ट यू विल राइट इलेक्शन, नहीं लार्ज पॉपुलेशन इज नॉट द चैलेंज, आप लिखोगे एक्सपेंसिव इलेक्शंस. अब इसको पैराग्राफ में कन्वर्ट कर दो, एक्सपेंसिव इलेक्शंस. अब इसको पैराग्राफ में कन्वर्ट करो. और इन इंडिया इलेक्शंस आर वेरी एक्सपेंसिव, आपने ये टॉपिक किया हुआ ना इलेक्शंस आर एक्सपेंसिव, उसी को शॉर्ट करके लाके यहाँ पे लिखना है. इन इंडिया इलेक्शंस आर वेरी एक्सपेंसिव, नियर अबाउट, हाँ मोर देन, आप कह सकते हो मोर देन 335 30,000, near about 30,000, 30,000. Show me the book. In which book it's written? In India, elections are very expensive. Government spent huge amount on elections. Only rich people can contest elections. Poor people, due to lack of resources, can't contest elections though they are capable and deserving. Only rich people can contest elections. Poor people, though they are capable, deserving, can't contest elections. So sometimes non-serious candidates come in power. Sometimes non-serious candidates come in power. Next, अब एक और आप बता सकते हो. Next, next challenge आप लिखो lack of एक ना dynastic succession आप ये लिख सकते हो, dynastic succession. वेरी गुड, देखो सबको पता है कि इसमें फैमिली मेंबर्स रिलेटिव्स फ्रेंड्स के बारे में लिखना है, तो इट मींस बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हैं इस क्लास के सच में. तो अगर ये किसी को, अगर आपको ये नॉलेज है ना तो आपको प्रॉब्लम ही नहीं आनी, आप बना लोगे, फ्रेम कर लोगे. तो इसमें आपने बताना है पॉलिटिकल पार्टीज व्हाइल सिलेक्टिंग कैंडिडेट्स मोस्टली गिव चांस टू देयर फ्रेंड्स relatives and political parties while selecting candidates mostly give chance to their friends, relatives and family members. Though they are not capable.
capable, honest, deserving candidates can't given chance due to lack of resources. उनको चांस ही नहीं दिया जाता due to lack of resources. Next, lack of internal democracy. Lack of internal democracy. In India, top party leaders select the candidates according to their choice. In India, top party leaders select the candidates according to their choice. Top party leaders select the candidates according to their choice. They do not conduct internal elections while selecting candidate. Do not conduct internal elections while selecting candidates. वैसे एक बात बताऊं, इंटरनल इलेक्शंस यूएसए यूके में होते हैं, इंडिया में नहीं होते. दे डू नॉट कंडक्ट इंटरनल इलेक्शंस व्हाइल सिलेक्टिंग कैंडिडेट्स. सो देयर इज लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी. नेक्स्ट, money and muscle power. Main aim of political parties to win the elections. क्योंकि उनका main aim क्या होता है party का? To win the elections. Main aim of the political parties to win the elections. Money and muscle power. इसमें आप लिखोगे मेन नेम ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज टू विन द इलेक्शंस. सो सम टाइम्स दे गिव चांस टू रिच एंड क्रिमिनल्स बिकॉज दे आर ऑन द व्यू दैट बाय यूजिंग मनी एंड मसल पावर दे वुड विन द इलेक्शंस. दे गिव चांस टू रिच एंड क्रिमिनल्स as they are on the view that by using money and muscle power they would win the elections. Political party kisko chance deti hai? Main aim kya hota hai political party ka? To win the election. So while selecting candidates, party give chance to rich and criminals. As parties are on the view that by using money and muscle power they would win the elections. Wo wahi ho gaya, money and muscle power, threaten and bribe. Next, no meaningful choice. You have read about manifesto. Padha hai na manifesto? To apne aap batao, har party apna manifesto best banayegi? Banayegi na? It means manifesto in these days are same of all the political parties. क्योंकि हर पार्टी बेस्ट टू बेस्ट प्रॉमिस करेगी लोगों से कि वो ये कर देगी पावर में आने के बाद वो ये. तो ऑलमोस्ट मैनिफेस्टोस क्या होते जा रहे हैं? सेम. एंड वोटर्स के पास आज की डेट में क्या नहीं है? चॉइस. वोटर्स आर कंफ्यूज्ड. वोटर्स को पता ही नहीं चल रहा कि वो किसकी फेवर में वोट डाले. ठीक है, हमने ये बताना है. नो मीनिंगफुल चॉइस टू द वोटर्स. अब इसमें हम बताएंगे these days the manifestos of all the political parties are same. These days the manifestos of political parties are same. So voters get confused in whose favor these days manifestos of political parties are same. So voters get confused in whose favor these days manifestos of political parties are same. Manifestos kya? What is manifesto?
It's a booklet issued by a political party before election in which party give its policies and programs. जिसमें वो अपनी policies, programs mention करती है. So these days manifestos of all the political parties are same and voters get confused in whose favor they have to cast their vote. Voter आज की date में confused है, उसे पता ही नहीं चल रहा किसको वोट करे, क्योंकि हर पार्टी का manifesto same होता जा रहा है. Next. Low polling percentage. Low polling. Low polling percentage. हाँ, इसमें ये लिखना है कि लोगों को अपनी वोट की वैल्यू नहीं पता. लो पोलिंग परसेंटेज इन अवर कंट्री. वोटिंग इज नॉट 100%. इन अवर कंट्री वोटिंग इज नॉट 100%. इट इज नियर अबाउट 80-85%. वैसे मैंने ज्यादा बोल दिया, 80-85% भी नहीं होती. इट इज नियर अबाउट, नहीं एक बार पीछे 80% गई है. इट इज नियर अबाउट, आप ऐसे करो 80-85 की जगह इट इज नियर अबाउट 75-80%. इट इज नियर अबाउट 75-80%. वोटर्स डू नॉट नो द वैल्यू ऑफ देयर वोट एंड दे डू नॉट कास्ट देयर वोट. So representatives who are elected, they are not true representatives. Voters do not know the value of their vote. Voters को अपने वोट की वैल्यू ही नहीं पता. And they do not cast their vote. So representatives, and they do not cast their vote. And the representatives who are elected are not true representatives because 20-25% people have not casted their vote. So representatives who are elected are not true representatives because 20-25% people have not casted their vote. Next. How many points you have done? These are enough. बाकी एक मिनट, इसको सिंपल भी बोलूं अगर किसी बच्चे को ये टफ नहीं हो रहा. How to write simple points. Listen carefully. Elections are expensive. Only rich can contest elections. Next. Sometimes booth capturing and rigging is done during elections. Next. Candidates demand vote in the name of caste and religion. Next, political parties give chance to their friends, relatives, and family members to come in power. Top party leaders select the candidates according to their wish. They never conduct internal elections. ठीक है? Mostly, आप बताओगे, money and muscle power is used during elections. All the voters do not cast their vote. In India, voting is only 75-80%. 25-20% people do not cast their vote. So in this way, representatives who are elected are not true representatives. So ये तो बहुत easy वाला मैंने answer बोला, मैंने main lines बोल दी. Is it clear? You can write like this also and you will get full marks. हाँ, वो इंडिया में नहीं होता. नहीं. तो अब एक मिनट, अब इसमें आप बताओ आपको कोई प्रॉब्लम है. अगर आपको सिंपल भी पॉइंट्स फ्रेम करने पड़े तो आप फ्रेम कर सकते हो. ये नहीं है जैसे लिखा यू हैव टू लर्न सेम. नो, डिपेंड अपॉन योर चॉइस. आपको जो इजी लगता है लर्न लाइक दैट, यू विल गेट फुल मार्क्स. अगर आप वो भी इजी करके करोगे ना, बट आप उसमें फिर थोड़े पॉइंट्स बढ़ा देना. ये तो पैराग्राफ की फॉर्म में है ना, ये 5 भी लिखोगे इनफ. वो अगर आप सिंपल पॉइंट्स लिखते हो तो 7-8 लिख के then you will get full marks, 5 out of 5. मैं फिर बोल देती हूँ, elections are expensive,
Only rich can contest election. First point. Second, money and muscle power is used during elections. Power, sometimes power go in the hands of non-serious candidates. Fifth, political parties give chance to their friends, relatives while selecting candidates. फिर आप बता सकते हो कि no internal elections are conducted and top party leaders select the candidates. And voting जो है वो 100% नहीं है, ठीक है? 25 to 20% people जो है वो वोट ही नहीं डालते, they do not know the value of their vote. So in this way, these are the challenges faced by our election system. तो आपको इस वे से भी करना है, you can write. Booth capturing is done, rigging is done during elections. Sometimes candidate ruling party always misuse its powers. ये भी तो एक challenge है. Ruling party always misuse government machinery and mass media. ये भी लिख सकते हो. Ruling party always misuse mass media and its powers. Ruling party हमेशा mass media and अपनी powers को misuse करती है. ठीक है, तो these are the challenges faced by election system in India. Is there is any problem? अब आप remedies खुद बनाओ. Write the remedies or how to bring reforms in election system in India. अब आपके ऊपर मैंने छोड़ा, अब आप इसमें रिफॉर्म्स लेके आओ. आप आने वाली जनरेशन हो, आप कैसे रिफॉर्म्स लाओगे? कल को आप पॉलिटिक्स में जाते हो. हाउ टू ब्रिंग रिफॉर्म्स इन इलेक्शन सिस्टम इन इंडिया. सबसे पहले आप क्या करवाओगे? सबसे पहले तो इलेक्शंस जो इतने एक्सपेंसिव है उस पर देयर शुड बी कंट्रोल ना ओवर द एक्सपेंडिचर. सबसे पहले तो आप उस एक्सपेंडिचर पे कंट्रोल करवाओगे, है ना, उस खर्चे पे कंट्रोल. अब ये जितने सुधार करने हैं शुड बी मैं बोलूं कि इस बच्चे के नंबर कम आए, मैं आपसे पूछूं आपके नंबर कम आए, रेमेडी बताओ. आप यही कहोगे ना कि मुझे ज्यादा पढ़ना चाहिए था, यही बोलोगे ना. तो इसको शुड बी बना के करो. ये जितने आपने चैलेंजेस लिखे हैं उनको सुधार के लिखो. फर्स्ट, देयर शुड बी कंट्रोल ओवर द एक्सपेंडिचर दैट इज डन बाय द गवर्नमेंट ड्यूरिंग इलेक्शन. उस पर कंट्रोल होना चाहिए. कंट्रोल ओवर द एक्सपेंडिचर दैट इज डन बाय द गवर्नमेंट ड्यूरिंग इलेक्शंस. कंट्रोल होना चाहिए उस खर्चे में. कैंडिडेट शुड नॉट अलाउड टू स्पेंड. कैंडिडेट्स को ज्यादा खर्चा करने से रोकना चाहिए. गवर्नमेंट ने वैसे किया हुआ है, 25 लाख फिट फॉर लोकसभा एंड 10 लाख फॉर असेंबली इलेक्शंस. हाँ, कैंडिडेट शुड नॉट बी अलाउड टू स्पेंड अमाउंट मोर अमाउंट ड्यूरिंग इलेक्शन. कैंडिडेट्स को लॉ ही नहीं करना चाहिए कितना खर्चा कर सके. यस, सेकेंड पॉइंट आप बना सकते हो, नो मनी एंड मसल पावर शुड बी यूज ड्यूरिंग इलेक्शन. रिगिंग शुड नॉट बी डन. फिर इंटरनल इलेक्शन शुड बी कंडक्टेड बाई द पार्टी वाइल सिलेक्टिंग कैंडिडेट्स. फिर नो एजुकेटेड नहीं हम कहेंगे. इलिटरेट का भी फिर राइट है ना बच्चे. शुड नॉट बी यूज. डायनेस्टिक सक्सेशन शुड नॉट बी यूज. यस, पीपल शुड मेड अवेयर अबाउट द वैल्यू ऑफ देयर वोट. इलेक्शन कमीशन शुड मेक वोटिंग कंपल्सरी. पीपल हु डू नॉट कास्ट देयर वोट देयर आई कार्ड शुड बी कैंसल्ड. इलेक्शन कमीशन को स्ट्रिक्ट होना चाहिए ना. वोटिंग शुड मेड कंपल्सरी. पीपल शुड नो द, ये ना लिखना कि उनका आई कार्ड कैंसिल कर दो, मैं वैसे बता रही हूँ. इलेक्शन वोटिंग शुड मेड कंपल्सरी एंड पीपल शुड नो द वैल्यू ऑफ देयर वोट. लोगों को अपने वोट की वैल्यू पता होनी चाहिए. रूलिंग पार्टी शुड नॉट यूज मिसयूज इट्स पावर्स एंड मास मीडिया. रूलिंग पार्टी को अपनी पावर्स या गवर्नमेंट मशीनरी या फिर मास मीडिया मिसयूज नहीं करना चाहिए. Equal chances should be given to opposition parties also. Good. Fair chance होना चाहिए. अब जो जो हमने challenges बोले हैं ना, उन्हीं को अगर हम सुधार के लिखेंगे तो बन जाएगा remedies. Is it clear? तो remedies आप कर लोगे, है ना? अगर आप अपनी मर्जी से करोगे, no need to learn. Same points उन्हीं को सुधार के लिख दो. अब नेक्स्ट इज, अब एक मिनट, नॉन सीरियस कैंडिडेट शुड नॉट गिवन चांस. अब आ गया, अगर पेपर में क्वेश्चन आए, लिसन केयरफुली, व्हाट यू नो अबाउट मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, कैन यू राइट? ध्यान से सुनते जाना.
What do you know about constituency? Can you write? Next is level playing field. Do it. What do you mean by level playing field? Level playing field. इसमें आप बताओगे कंडीशन इन विच ऑल पार्टीज एंड कैंडिडेट्स, कंडीशन इन विच ऑल पार्टीज एंड कैंडिडेट्स कंटेस्टिंग इन एन इलेक्शन हैव इक्वल अपॉर्चुनिटीज, कंडीशन इन विच ऑल पार्टीज एंड कैंडिडेट्स कंटेस्टिंग इन एन इलेक्शन हैव इक्वल अपॉर्चुनिटीज to appeal for votes. इसका मतलब है, listen, level playing field, जैसे मैं यहां पर बोलू, यहां पर level playing field है, different different parties है, and all of you have given fair chance to appeal the voters and for campaigning. This is level playing field. क्या level playing means? Level रखो, प्ले कर रही है पार्टीज, अपना रोल प्ले कर रही है, तो वो उसमें लेवल होना चाहिए डिफरेंट. ये भी एक पार्टी है, ये भी, चार पार्टीज आर हियर. अब आप बताओ, मैं बोल रही हूँ व्हाट डू मीन बाय लेवल प्लेइंग फील्ड, नो नीड टू लर्न. कैसे बताओगे इसका आंसर? ऑल द पार्टीज हैव गिवन फेयर चांस टू अपील द वोटर्स एंड फॉर कैंपेनिंग. बस छोड़ो बुक में क्या लिखा है, ऑल द पार्टीज हैव गिवन फेयर चांस टू अपील द वोटर्स एंड फॉर कैंपेनिंग. नो इज इट क्लियर? मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट इज क्लियर एंड नेक्स्ट इज कॉन्स्टिट्यूएंसी. कैन यू राइट? मैं आप पूछू लेवल प्लेइंग फील्ड, कैन यू राइट? ये पेपर में आने हैं 1-1 mark में. लेवल प्लेइंग फील्ड मीन्स ऑल द पार्टीज हैव गिवन इक्वल चांस या फेयर चांस टू अपील वोटर्स एंड फॉर. अब मैं एक और पूछूंगी, बताओ रिगिंग. रिगिंग मीन्स फ्रॉड डन ड्यूरिंग इलेक्शंस. समटाइम्स इसको आप बड़ा करने के लिए अगर आपको लिखना है तो समटाइम्स ड्यूरिंग इलेक्शंस पॉलिटिकल पार्टीज या और कैंडिडेट्स फॉलो रिगिंग या डू रिगिंग एंड दिस इज स्ट्रिक्टली चेक बाय इलेक्शन कमीशन. इट्स बैंड, इट्स टोटली बैंड. पार्टीज यूज मिस यूज देयर पावर्स, ठीक है, एंड समटाइम्स दे डू बूथ कैप्चरिंग ऑल्सो. कई बार बूथ कैप्चरिंग भी कर लेती है, तो दिस इज टोटली बैंड. नेक्स्ट इज टर्न आउट. नो लिसन, टर्न आउट क्या होता है? टर्न आउट मीन्स परसेंटेज ऑफ एलिजिबल वोटर्स हु कास्ट देयर वोट इन एन इलेक्शन. जैसे अभी मैंने बोला था इन इंडिया 75-80% पीपल कास्ट देयर वोट, बोला था ना मैंने, इट मीन्स दैट इज टर्न आउट. के एलिजिबल वोटर्स जो जिन्होंने सिर्फ अपनी वोट डाली, वो जो घर बैठे रहे वो नहीं आ रहे इसमें, ठीक है, ध्यान से सुनो. परसेंटेज ऑफ एलिजिबल वोटर्स हु कास्ट देयर वोट इन एन इलेक्शन. अभी आपको समझ आया? टर्न आउट मीन्स परसेंटेज ऑफ एन एलिजिबल वोटर्स हु कास्ट देयर वोट, जिन्होंने अपनी वोट डाली थी ड्यूरिंग इलेक्शन. इज इट क्लियर? परसेंटेज ऑफ एलिजिबल वोटर्स, इट मीन्स ये कौन से वोटर्स हुए? 75-80% वाले. 100% नहीं हुई हमारी कंट्री में, टर्न आउट 100% नहीं जाता. आप बताओगे, आपको अगर पेपर में आए व्हाट डू मीन बाय टर्न आउट, तो आप बताओगे परसेंटेज ऑफ टू कास्ट योर वोट ड्यूरिंग इलेक्शन. अब ये क्लियर है? परसेंटेज ऑफ एलिजिबल वोटर्स हु कास्ट योर वोट ड्यूरिंग लेवल प्लेइंग फील्ड मीन्स ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज हैव गिवन इक्वल चांस टू अपील द वोटर्स एंड फॉर कैंपेनिंग. क्योंकि कई बार होता है रूलिंग पार्टी अपनी पावर्स मिसयूज करती है, बट जबकि कहा जाता है कि सारी पार्टीज के पास इक्वल चांसेस है. ऑल द पार्टीज हैव इक्वल चांस टू अपील द वोटर. हर कोई पार्टी अपनी वोटर्स को अपील कर सकती है, हर कोई इलेक्शन कैंपेन कर सकती है, ड्यूरिंग इलेक्शंस कैंपेनिंग कर सकते हैं. इज इट क्लियर? अभी आपको ये पीछे वाली टर्म्स भी आ गई. नेक्स्ट इनक्यूमबेंट, INCUMBENT, इनक्यूमबेंट. व्हाट डू मीन बाय इनक्यूमबेंट, INCUMBENT? अब इसका आप बताओगे करंट होल्डर ऑफ पॉलिटिकल ऑफिस. द करंट होल्डर ऑफ पॉलिटिकल ऑफिस, फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं बताऊं एट प्रेजेंट हम उसी को लेते हैं. जैसे मैं बोलूं कि चलो आप अपने प्रिंसिपल मैम को ले लो, तो वो करंट होल्डर
ऑफ दैट प्रिंसिपल ऑफिसर, करंट पावर उनके हाथ में है ना, करंट होल्डर ऑफ पॉलिटिकल ऑफिस, करंट होल्डर ऑफ, अब एक मिनट, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, कॉन्स्टिट्यूएंसी, इनक्यूमबेंट, लेवल प्लेइंग फील्ड, रिगिंग एंड टर्न आउट, परसेंटेज ऑफ एलिजिबल ड्यूरिंग इलेक्शंस, नो इज इट क्लियर? अब एक मिनट, मैं आपसे पूछती हूँ,